आखिर इस प्लेन की नाक इतनी अजीब और लंबी क्यों है? क्योंकि नॉर्मल प्लेन्स की नाक तो कुछ इस तरह की होती है। दरअसल ये एक कॉनकॉर्ड प्लेन है जिसकी रफ्तार 2180 किलोमीटर पर आवर की होती है, जो कि नॉर्मल प्लेन से 3 गुना ज्यादा है। इसकी नोज इसलिए कुछ इस तरह की डिजाइन की गई थी ताकि ये सुपरसोनिक स्पीड से उड़ सके। इसकी ये नोज ऊपर नीचे भी मूव करती है ताकि पायलट को टेक ऑफ और लैंडिंग करने में आसानी हो सके। इसने 1969 में अपनी पहली उड़ान भरी थी, लेकिन 2003 में हुए एक हादसे की वजह से इसे रिटायर कर दिया गया, जिसके बाद इसने कभी कोई उड़ान नहीं भरी।